फूक नहीं मारनी, जोर से चिल्लाना है। चिल्लाओ कैंडी। तुम आ जाओ, चलो जल्दी आओ। फूक नहीं मारनी, जोर से चिल्लाना। कुछ दिख रहा है आपको? इसमें से कोई एयर नहीं निकल रही है। कौन नहीं जलेगा? देखो ये क्या इम्पैक्ट आ रही है, दिख रहा है इसकी? इसको कहते हैं फ्रीक्वेंसी। क्या कहते हैं बोलो? ये फ्रीक्वेंसी इम्पैक्ट है। इसमें से कोई एयर नहीं निकलती, ऐसा नहीं सर सब फैन लगा के आए होगे इसमें से आवाज, ऐसा नहीं है बेटा। इसके अंदर से फ्रीक्वेंसी निकलती है और अलग देखो यहाँ पे आपको दिख रही है कैसे इम्पैक्ट आ रही है। साउंड फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। बुझ गए?